हे गाइस, आज का वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाला है। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि 1 साल से लेकर 5 साल के बीच जो बच्चा का जो एज होता है, उसके लिए बेस्ट सिरप के बारे में बात करेंगे। जो गैस के लिए, एसिडिटी के लिए जो बेस्ट सिरप है उसके बारे में बात करेंगे। खांसी के लिए जो सिरप है उसके बारे में बात करेंगे और सर्दी के लिए जो बेस्ट सिरप है उसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए आप लोग वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहला देखेंगे जो सिरप है, ये सिरप बहुत ही पुराना है और बहुत ज़्यादा इसका इफेक्टिव यूज है, बहुत ज़्यादा इसका वर्क, बहुत बेटर वर्क है इसका। और इसका नाम की बात करें तो नियोपेप्टिन है जो ये सिरप है। इसका यूज के बारे में अगर बात करें तो ये पेट में एसिडिटी को कम करता है। किसी भी तरह का गैस बन गया हो, डाइजेस्टिव सिस्टम में कोई भी अगर प्रॉब्लम हो तो ये सिरप बच्चे को आप दे सकते हैं। अगर इसका जो यहाँ पे जो लिखा हुआ है, डाइजेस्टिव लिक्विड कंटेनिंग अल्फा एमाइलेज एंड पेपेन, नियोपेप्टिन लिक्विड में आता है ये। इच 5 ml मतलब कंटेंस अल्फा एमाइलेज जो आईपी रहता है, जो 100 mg इसमें मिक्स रहता है। और इसके अगर प्राइस के बारे में अगर बात करें, इसका प्राइस आपको 119 रुपये इसका प्राइस है, जो आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगा। ये सिरप का यूज बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। और इसका डोज के बारे में अगर बात करें नियोपेप्टिन का, तो ये आप बच्चे के लिए, आप 1 साल से लेकर 5 साल के बच्चे को यूज करना है। आपको डोज की बात करें तो आप 5 ml 2 टाइम दे सकते हैं। 5-5 ml करके आप 2 टाइम आपको ये सिरप देना है। अगर आप कोई भी प्रॉब्लम हो या बच्चे को ज़्यादा प्रॉब्लम हो तो आप डॉक्टर से सलाह ले लीजिए। उसके बाद नेक्स्ट देखेंगे जो सर्दी के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव यूज है इसका, बहुत ही ज़्यादा अच्छा यूज है। और इसका वर्क की बात करें तो बहुत ही अच्छा वर्क है इसका। इसका कंपोजिशन की बात करें तो लिवोसिट्राजिन रहता है इसमें, डाईहाइड्रोक्लोराइड रहता है एंड मेंटेलुकास्ट सोडियम सिरप है ये। मुनका नाम से इसका ब्रांड नेम है, जो मुनका है, इस नाम से ये मार्केट में आपको देखने को मिलता है। इसमें अगर इच 5 ml कंटेंस, इसको भी देना है। इसमें जो रहता है इक्विवेलेंट मोन्टेलुकास्ट रहता है, लिवोसिट्राजिन रहता है, डाईहाइड्रोक्लोराइड आईपी रहता है जो 2.5 mg रहता है। इसमें मोन्टेलुकास्ट रहता है जो 4 mg रहता है। ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव यूज होता है इसका, बहुत ही अच्छा वर्क होता है इसका। उसके बाद जो फ्लावर बेस्ड रहता है ये सिरप, अगर इसका डोज की बात करें तो इस पर लिखा हुआ है डायरेक्टेड बाय द फिजिशियन। तो इसका अगर यूज की बात करें तो आपको कितना टाइम लेना है, तो आप 5 ml 2 टाइम इस सिरप को भी आप ले सकते हैं। अगर किसी भी तरह का आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो आप डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं। उसके बाद इसका प्राइस के बारे में अगर बात करें तो इसका प्राइस है जो 70 रुपया में आपको मिल जाएगा आपको मेडिकल स्टोर पे। अगर देखिए बैच नंबर तो ये नहीं बेसी बेटर करता है, वो कोई भी दवाई यूज करने से पहले इसका एक्सपायरी डेट ज़रूर चेक कर ले। इसका अगर मैन्युफैक्चरिंग डेट है जो 1/2022 है, जो जनवरी का जो मैन्युफैक्चरिंग डेट है। और एक्सपायरी डेट की बात करें तो 12 और 23 में है जो एक्सपायरी डेट है, मतलब 23 के लास्ट में ये एक्सपायर हो जाएंगे ये दवाई, ये सिरप। उसके बाद नेक्स्ट देखेंगे, इसके बाद खांसी के लिए देख लेंगे जो एक्सपेक्ट डी है। जो इसके कंपोजिशन की बात करें तो डेक्स्ट्रा मेथाफोन है जो हाइड्रोब्रोमाइड है। इसका अगर यूज के बारे में बात करें तो ये आपको ड्राई कफ के लिए यूज किया जाता है ये सिरप। ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव यूज होता है इसका, यूज बहुत ही अच्छा यूज होता है इस सिरप का। जो आपको ड्राई कफ हो तो इसके सिचुएशन में आप इस सिरप को यूज कर सकते हो। अगर आपको वेट कफ है तो ये सिरप आपको नहीं लेनी है। और इस सिरप का अगर प्राइस के बारे में अगर बात करें तो आपको ये सिरप आपको 100 रुपया के आसपास मिल जाएगा। 100 रुपया के आसपास में ये सिरप आपको मिल जाएगा किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से। 100 ml में अवेलेबल आता है ये, 100 ml में आपको मिल जाएगा। और ये सिरप का यूज बहुत ही अच्छा रहता है, शुगर फ्री रहता है इस पर, शुगर फ्री सिरप है ये। आप किसी भी बच्चे के लिए आप इसका अगर डोज के बारे में अगर बात करें तो आप डोज इसमें दे सकते हैं बच्चे के लिए। जो डोज होती है आप 2 टाइम दे सकते हैं, 5-5 ml करके, 5-5 ml करके आपको देना है ये सिरप को। और इसका अगर कंपनी के बारे में बात करें तो अल्केम कंपनी द्वारा बनाया जाता है इस सिरप को। चलिए कैसा लगा आपको ये वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।